हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे पास जो CB यूनिकॉर्न है, इसमें वाइट स्मोक की प्रॉब्लम है। हाफ जो इंजन है वो ख़राब हो चुका है, तो उसको रिपेयर करने वाले आज के इस वीडियो में। अगर आपकी बाइक में भी वाइट स्मोक का प्रॉब्लम है तो वीडियो को लास्ट तक देखेगा, क्योंकि लास्ट में हम बात करने वाले हैं वाइट स्मोक क्यों निकलता है बाइक में से और इसको कैसे ठीक किया जाता है। तो दोस्तों पहले तो इसका टैंक वगैरह ओपन कर लेते हैं और हेड ब्लॉक जो है इसका हाफ इंजन को खोल लेते हैं पहले, बाद में बात करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। सो ओके दोस्तों, my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 अभी हमने हेड
ब्लॉक को ओपन कर लिया है और सारा पार्ट्स आपको दिखा देता हूँ और किसकी वजह से प्रॉब्लम आया है वो सब भी आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारा जो रॉकर है और ये कैम शाफ्ट यहीं पे आती है, टाइमिंग चेन को घुमाती है जो, और ये पूरी असेंबली। और ये रहा हमारे पास जो ये हेड हमने बाद में ओपन किया था हेड, ये 2 वाल्व आता है यहीं पे, पीछे से आप देख सकते हो पूरा यहीं पे डस्ट आ चुका है और ख़राब हो चुका है अभी। और ये यहीं पे हमारा जो स्पार्क प्लग है वो आता है। और दोस्तों अब हम प्रॉब्लम की बात करते हैं तो ये रहा हमारा ब्लॉक। अब इसमें होता क्या है, इसमें यहीं पे पिस्टन आता है, वो पूरा घूमता है और वो ऑयल ऊपर को आता है। इसमें ये जो ब्लॉक और पिस्टन यहीं से जो खींच जाते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, ऑयल ज़्यादातर हेड में आता है, मतलब हेड में आता है, तो हेड में से वाइट स्मोक निकलता है। तो दोस्तों ऑयल हेड में ज़्यादा आने से क्या होता है, ऑयल भी बाइक ज़्यादा उठाती है और ये जो पिस्टन और ब्लॉक है वो भी खींच जाते हैं, उसकी वजह से इंजन ख़राब हो जाता है। तो अब ये जो ब्लॉक है इसको हम बोरिंग कराने के लिए लेथ में ले जाएंगे और जो पिस्टन है वो नया डलेगा अभी हमारा। तो दोस्तों ये सब लेथ में काम करवा लेते हैं, बाद में आपको दिखाते हैं कि कैसा हो चुका है अभी, ठीक है। तो दोस्तों ये सब लेथ का काम करवा लेते हैं और बाद में इसको करते हैं फिटिंग, और बाद में लास्ट में, वीडियो के लास्ट में इसके बारे में विस्तार से बात करते हैं। तो दोस्तों फाइनली हमारे पास सारा पार्ट्स कंप्लीट हो गया, आ गया है लेथ में। तो दोस्तों ये रहा ब्लॉक हमारा पूरी तरह कंप्लीट है, और ये रहा पिस्टन। दोस्तों पिस्टन सही है, उसकी रिंग डलने वाली है, नहीं ये वाली हम रिंग डालने वाले हैं इसमें। और ये हेड में ग्राइड दोनों नया डाला है और वाल भी नया डाला है, दोनों देख सकते हो। और ये रहा कैम शाफ्ट वाला। तो दोस्तों हमारे पास सब कंप्लीट होके आ गए हैं। ये रही पुरानी रिंग जो कि ख़राब हो चुकी थी, और ये रहा इसका पुराना वाल जो कि ख़राब हो चुका था। और ये जो ग्राइड में प्ले हो गई थी, इसकी वजह से वाइट स्मोक ज़्यादातर निकल रहा था। तो दोस्तों इसको हम फिटिंग कर लेते हैं और बाद में बाइक में इंस्टॉल करते हैं और बाद में आपको दिखाते हैं कि क्या हमारा।
दोस्तों फाइनली ऑयल आ चुका है और बाइक हमारी स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हो। अभी यहीं पे आप देख सकते हो ऑयल आ चुका है सभी जगह। तो दोस्तों ये सब भी हम ये अभी फिटिंग कर देते और बाद में दिखाते हैं आपको वाइट स्मोक का प्रॉब्लम हमारा दूर हुआ कि नहीं। सो दोस्तों सब हम ये पहले फिटिंग कर लेते हैं। दोस्तों फाइनली हमने सब कुछ फिटिंग कर दिया है अभी, तो इसको हम अभी स्टार्ट करके देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम जो वाइट स्मोक का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो दोस्तों की को करते हैं ऑन और बाइक को करते हैं स्टार्ट। अब ये हमारी बाइक स्टार्ट हो चुकी है अभी और आपको दिखाते हैं यहीं पे। अभी आप देख सकते हो दोस्तों कि हमारे जो बाइक में वाइट स्मोक था वो अभी बिल्कुल नहीं फेंक रही है वाइट स्मोक। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है अभी हम इसको ज़्यादा रेस नहीं करेंगे क्योंकि हमने अभी बनवाया है इसको। तो आपने देखा कि हमारा प्रॉब्लम जो था वाइट स्मोक का वो सॉल्व हो चुका है अभी हमारी बाइक जो है ऑयल ज़्यादा नहीं उठाएगी। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। सो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ऐसा वीडियो हमारे चैनल पे आता ही रहता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। सो ओके दोस्तों, बाय।